छींक रोकने से क्या होगा, आइए जानते हैं। कई बार हमारी छोटी या मामूली दिखने वाली आदतें हमारे लिए घातक साबित हो जाती हैं। ऐसी ही एक आदत है छींक रोकना। अक्सर लोग जब किसी सार्वजनिक स्थान पर होते हैं तो छींक आने पर उसे दबा लेते हैं। छींक आना भी बॉडी की सामान्य प्रक्रिया है। नाक में इन्फेक्शन और डस्ट आने की वजह से ही छींकें आती हैं। कारणवश छींक को रोका जाए तो यह प्रेशर अंदर ही डेवलप होता रहता है, यह बाहर नहीं निकल पाता है। प्रेशर अंदर डेवलप होने से कानों और गलों पर असर डालता है। प्रेशर रिलीज नहीं होने के कारण कान के पर्दे में छेद हो सकता है और हड्डी के हिलने से सुनाई कम देगा और कान में डैमेज भी हो सकता है। वहीं छींक रोकने से दिमाग की नसों पर बुरा प्रभाव पड़ता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।